वेलकम गाइस। आज का वीडियो बनने वाला है छोटा सा, तो सीखते हैं कि मैं आपको मैं सपोर्ट करना है। तो हम बनाने वाले हैं रेसिंग बोट। तो ये चलेगा 13 का इसका ये ब्रेसलेस मॉडल 1400 क्यूबिक है। तो नेक्स्ट में लगेगा ये है 10 चैनल का रिसीवर रिमोट कंट्रोलर। नेक्स्ट मैं अभी रिमोट भी बनवाना हूँ। नेक्स्ट गाइस ये देख सकते हो, ये है 10 चैनल रिमोट, सब कुछ ये सिग्नल टाइप वर्क करता है। तो ये देख सकते हो, ये वाला रिमोट यूज होएगा उसमें। तो सपोज में मेरे इस वीडियो को आगे तक से करके और फिर बस है आपको कमेंट करना है। तो कमेंट करना ये है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक आप इंतजार करें।